नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल ज्योतिष ज्ञान सागर में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सपने में बंदूक चलाने का क्या मतलब होता है। सपने में बंदूक चलाने का मतलब जानने से पहले आप सभी मित्रों से निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप सपनों के बारे में जानकारी प्राप्त कर आने वाली परेशानियों से बच सके और खुशियों का आनंद उठा सके। आते हैं आप सभी मित्रों के प्रश्नों के उत्तर पर। अगर कोई स्त्री या पुरुष अपने सपने में बंदूक चलाते हुए देखता है तो उसे आने वाले समय में घर पे लड़ाई झगड़ा होने का संकेत देता है। जय श्री कृष्ण, जय माता दी।